हेलो फ्रेंड्स, ये टाटा की मांजा गाड़ी है। इसमें जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, इसका जो है स्टार्टर जो है अपना फ्लाईव्हील में अटक रहा है अपना, और आवाज़ आ रहा है जैसे गाड़ी स्टार्ट होती है अपनी, तो फ्लाईव्हील में ऐसा स्टार्टर अटक के आवाज़ आ रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं ये इस तरीके से जो है ये फ्लाईव्हील में जो है अपना स्टार्टर अटक रही है। तो इसके लिए जो है अपन इसका स्टार्टर खोल के सर्विस करेंगे। तो ये अपन स्टार्टर निकाल दें और इसमें जो आवाज़ आ रहा है अपन चेक करेंगे इसके अंदर। तो ये अपने स्टार्टर में पूरा डस्ट हो गया है, तो अभी अपन ये पूरा क्लीनिंग करके और ये ब्रश नए डाल देंगे। तो अभी अपना ये पूरा क्लीन हो गया, तो अभी अपन इस पर असेंबल कर देंगे। तो अपना ये स्टार्टर असेंबल हो गया, और इसका जो काम करें अपन इसका ब्रश चेंज करें। इसमें जो स्टार्टिंग पे जो नॉइज़ आ रहा था, ब्रश भी अच्छे चेंज के, मगर जो है अभी खोलने की वजह से जो है अपन ब्रश नहीं डाल दी। सिर्फ स्टार्टर सर्विस करने पे भी आवाज़ बंद होता था अपना। तो अभी अपन ये गाड़ी को लगा के चेक करेंगे अपना आवाज़ बंद हो गया क्या स्टार्टिंग का। हाँ करो चालू। ओके, और एक बार। ओके, और एक फाइनल। हाँ ठीक है।